एक गांव में एक बूढ़ी महिला रहती थी जिसका नाम था बुआ शीला। वो अकेली रहती थी, लेकिन उसकी सबसे प्यारी साथी थी उसकी बिल्ली झुनझुनी। झुनझुनी बहुत चालाक और शरारती थी। बुआ शीला रोज झुनझुनी से बातें करती और कहती, आज तो दूध चुपचाप पी लेना, कहीं उल्टी पुल्टी हरकत मत करना। लेकिन झुनझुनी तो मस्ती की रानी थी। कभी वो बुआ की ऊन का गोला लेकर भाग जाती, तो कभी चप्पल छिपा देती। एक दिन बुआ ने दूध उबालकर ठंडा होने रखा। इतने में झुनझुनी धीरे से आई, दूध पिया और कटोरे को उल्टा करके वहां बैठ गई जैसे कुछ हुआ ही नहीं। बुआ आई तो कटोरा खाली। वो बोली, झुनझुनी तू ही थी ना? झुनझुनी जोर से म्याऊं करके भाग गई। बुआ हंसते हुए बोली, अच्छा है, कम से कम